हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X6 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन का ये स्टेटस बार ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से फ़ोन को हटा के रखना है, ठीक है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो ब्लूटूथ को बंद रखना है। और अगर आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार की 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है, तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ़ करना है। ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं, वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है, जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। तो आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो होगा फैक्ट्री रीसेट का। तो रीसेट लिखने के बाद आपको थोड़ा वेट करना है। यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट का इस तरीके से ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। आपको जो है इस पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है?